अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं हाफिज़ इकराम। आप देख रहे हैं साडा सोहना देश पंजाब यूट्यूब चैनल। गोट फार्मिंग पर एक दफ़ा फिर इंतहाई अहम और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आपका भाई आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज की वीडियो में हम पूछे गए सवालात के हवाले से सवालात पूछेंगे भाई मोहम्मद अबू बकर से। जैसे कि आप देख चुके हैं, हमने पहले भी एक वीडियो इनसे की थी। बहुत से लोग हमसे पूछते हैं कि बकरियों का वज़न बढ़ाने के लिए, इनकी अच्छी मीट प्रोडक्शन के लिए, इनकी अच्छी मिल्किंग के लिए और अच्छी ब्रीडिंग के लिए कौन सी खुराक दी जाती है, उस दी जाने वाली खुराक में गर्मियों और सर्दियों का क्या लेवल होना चाहिए। और फिर बहुत से लोग तेल देते हैं बकरियों को और उनमें अनबैलेंस हो जाते हैं और वो तेल देना फ़ायदे की बजाय उनके लिए नुकसानदेह साबित होता है। तो इन सारी चीज़ों की मालूमात के लिए हम दोबारा फिर भाई अबू बकर के पास मौजूद हैं और अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। लेकिन इससे पहले मेरी इल्तमास है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस कर लें। और दोबारा फिर अगर आपका कोई सवाल हो, आपका कोई किसी किस्म का वहम और ख्याल हो, उसको दूर करें, कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमारे सामने पेश करें। तो चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई अबू बकर, क्या हाल चाल? शुक्र अल्लाह का, आप सुनाएं। बहुत शुक्रिया, आपने एक दफ़ा फिर हमें टाइम दिया। और सर, इस वीडियो में हम सबसे पहले तो पूछेंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट, बग़ैर ख़र्चे के फार्मिंग, एक बंदा बकरियां ख़रीदे और वो चाहता है कि मेरा ख़र्चा एक्स्ट्रा ना आए, वो कैसे फार्मिंग कर सकता है? उसमें जी आपको सिर्फ ना मुलाजम की तनख्वाह आपको देनी पड़ेगी। जो भी आपके इलाके में चल रही है कि मुलाजम की तनख्वाह 10,000 चल रही है कि 9,000 चल रही है, ठीक है, मैंने तो 9,000 पे रखा हुआ है, ठीक है। इसमें यह आपको बकरे को ना चराई कराएं, चराई इनको कराएं, सुबह ले जाएं, शाम को ले आएँ। और वैसे भी अगर आपकी अपनी ज़मीन है तो आप इनको दरख्त लगा लें, मतलब कि ये दरख्त होता है, मतलब कि बेरी का दरख्त है, दूसरा किक्कर का दरख्त है, ये लाजमी होना चाहिए। जो किक्कर की लांगी है, ये इसकी बहुत मस्ट है, सर्दी में ये बहुत शौक से खाते हैं, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। दूसरा इसका मतलब कि आपकी अपनी ज़मीन है तो मतलब कि इनकी बस मतलब कि ये है ही है, चराई है, मतलब बस इनको ना चराएँ, फ्री ऑफ कॉस्ट है, सुबह ले जाएँ, शाम को ले आएँ। और जो सर्दियाँ हैं, सर्दियों में बस इनका ये होता है कि इनको जो बेरी के पत्थर हैं, ये लांगी होगी, ये इनको दें। और दूसरा इनको मतलब मूंगी का भूसा हो गया, ये हो गया, छिलका, मूंगी का हाँ छिलका, भूसा कहते हैं, वो हो गया। दूसरा हो गया गवारे का भूसा हो गया, ठीक है। चने के छिलके, वो जैसे आपके इलाके में जो चीज़ मुहैया है, मूंगी का भूसा है, वो आप इस्तेमाल करें, ठीक है। बस यही चीज़ है। और इसके साथ दूसरा अहम सवाल है कि 10 बकरियों को रखने के लिए कितनी जगह दरकार होती है? और आपने ये जितनी जगह हमारे व्यूअर्स देख रहे हैं, हाँ, इस एक वाड़ा ये कितने फिट का है या कितने मरले का है, और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा कितनी बकरियों की फार्मिंग की जा सकती है? ये 50 बाय 40 है टोटल, मतलब 50 बाय 40 लंबाई है इसकी, 40 मतलब की चौड़ाई है। और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा कितनी बकरियों की फार्मिंग की जा सकती है? इसमें तो आप 50 से 60 बकरियाँ और रख सकते हैं। और यानी कि अभी 28 है ना, मैं आप इसमें 50 बकरियाँ और शामिल कर सकते हैं। आप तकरीबन इसमें 100 के लगभग बकरियां रख सकते हैं, आराम सुकून से इजीली आ जाएंगे आप। और सर, बहुत से लोग पूछते हैं कि बकरियों का, कुछ लोग कुर्बानी के हवाले से जानवर लेते हैं और वो चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी इनका हम वज़न बढ़ा लें, और कुछ लोग वैसे बकरियों की अच्छी ब्रीडिंग के लिए वज़न बढ़ाना चाहते हैं। तो इन दोनों कैटेगरीज में कैसे वज़न को अच्छी तरह, मीट प्रोडक्शन अच्छी कैसे की जा सकती है? अच्छा, अगर आपने इनको 2 माह पहले लिए, ठीक है, 2 माह पहले लें, कुर्बानी से 2 माह कुर्बानी से 2 माह पहले लें, ठीक है। इसके लिए वो मिलती है, इनके लिए गोली होती है, वो 1700 रुपये मतलब के मन मिलती है, वो आप इनको दें। दूसरा गंदम हो गया, वो गुली अगर किसी के पास ना अवेलेबल हो, वो गुली किससे तैयार होती है? गुली में ये है ना, गोली मतलब कि बहुत कमाल की चीज़ है, उसमें बहुत जल्दी इनका मतलब कि मोटापा होता है, बहुत जल्दी इनका ग्रोथ होती है उनसे, वो खुश्क होती है ना, मतलब कि उससे बहुत अच्छा इनका मोटापा आता है। वो कहाँ से मिलती वो है? हासिलपुर से ज़्यादातर मिलती है। अगर आपको वैसे भी ऑर्डर करवानी हो तो ऑर्डर भी मतलब कि घर आपको मिल सकती है, आपके शहर में आपको आकर वो उनका नाम क्या है उस इदारे का, या उनके जो प्रोडक्शन है? नहीं, ये गोली असल में उनकी काश्त वहाँ पे होती है, मतलब कि हासिलपुर में काश्त होती है, वहाँ से लोग लेके आते हैं, वहाँ पे शॉप्स हैं, मतलब कि जैसे यहाँ पे हमारे यहाँ मतलब कि जो गंदम की काश्त ज़्यादा है, वहाँ पे ये मतलब कि है, वो स्पेशल मीट प्रोडक्शन अच्छी करने के लिए गुली की काश्त की जाती है। हाँ जी बिल्कुल। और अगर किसी के पास उसका मुतबादल आप बता रहे थे, उसके अगर वो नहीं है तो आप कोई वंडा इस्तेमाल करते हैं अपने? हाँ जी, वो उसमें गंदम होगी, गंदम लेने उसका मतलब कि जो साथ में होगी मक्की होगी, चोकर होगी, और साथ में खल बनोला, खल से जो मतलब कि दूसरी होती है सरसों खल, ये सब आप मिक्स कर दें। और रोज़ आप इसको आधा किलो पहले खिलाएं, नहीं पहले आप इसको मतलब कि 250 ग्राम खिलाएं, आहिस्ता आहिस्ता जब उस पर लग जाए फिर इसको आधा किलो कर लें, फिर आधा किलो के बाद किलो रोज़ मस्त इनको खिलाएं।
दोबारा आप रिपीट कर दें वो चीज़ें, क्या क्या खल कैसे तैयार करनी है वो। गंदम और जो होगी ना मक्की होती है, जी। गंदम और मक्की, इसका आपने ना दलिया बना लेना। वो कर लेना, ठीक है। उसके बाद आप इसमें जो चोकर होती है वो मिक्स कर लेनी है। जी। मतलब कि आप जो गंदम है ना 20 किलो गंदम ले लें, जी 20 किलो मक्की ले लें और 10 किलो चोकर इस्तेमाल करें, जी। ठीक है। और 5 किलो जो होगी दूसरी वो खाल बनोला, और दूसरी खाल जो होती है कौड़ी खाल जिसे कहते हैं, जी जी। वो इस्तेमाल करें। वो 5-5 किलो वो मतलब इस्तेमाल करें, खाल जो होती है। हाँ तो खाल ये बनोला जो खाल सरसों है 5-5 किलो इस्तेमाल करनी है उसमें। और इसका मिक्सचर बना लेना है। मिक्सचर बना लेना, ठीक है। और रोज़ इसको किलो मतलब के मश्क खिलानी है। पहले ऐसा ऐसा लगाएं 250 ग्राम 500 ग्राम, फिर आप इसको 1000 ग्राम पे मश्क कर लें, ठीक है। और अगर इसमें आप अगर जो होता है ना, एक होता है शीरा राब, शेरा राब मतलब नाम सुना, वो फैक्ट्री में तैयार होता है, वहीं से मिलता है। अगर वो आपको मुहैया हो जाए ना तो वो बेस्ट है, वो बहुत कमाल की चीज़ है। शीरा राब जो आपने वंडा तैयार किया ना उसमें वो मिक्स करके दें, शीरा राब। उसमें तेल जो 3 तेल होते हैं, सरसों का तेल हो गया, तिलों का तेल, और मतलब कि तारे मिरे का तेल। जो सरसों का तेल है वो 20 किलो, और जो तारे मिरे का तेल है वो भी आप मतलब कि लेने 15 किलो लेने, और जो तिलों का तेल है वो आप मतलब कि 10 किलो लेने, ठीक है। ये ले लें और उसमें आपने 10 लीटर पानी मिक्स करना है, ठीक है। और 10 लीटर उसमें आपने मिक्स करना है शीरा राब, ठीक है। उसका पका लें, अच्छी तरह पका लें, ठीक है। पका के उसमें आपने फिर वो डालनी है अलसी हो गया, अलसी, अजवैन, सौंफ, ज़ीरा वगैरह जो होते हैं, और जो कोड़तुमा वैसे आप ना रोज़ का अगर आप 1 चम्मच कोड़तुमे का जो पाउडर होता है मिक्स वो खिलाना, वो बहुत फ़ायदेमंद है। उसके इनकी चराई बहुत अच्छी हो जाती है, मैदाने को जल्दी ख़त्म हो जाता है, सब कुछ बहुत अच्छा हो जाता है, ठीक है। और वो जो आपने सौंफ मतलब कि अलसी, अजवैन, सफ़ेद ज़ीरा, काला ज़ीरा, ये सब उसमें मिक्स कर दें, ठीक है। उसके बाद जो आपने जो दूसरा बंडा आपने जो तैयार किया हुआ है, मतलब कि मक्की हो गया, गंदम हो गया और चोकर, और उसके बाद जो खल बनोला, खल सरसों, ये भी उसमें मिक्स कर दें। इसका वो तो जो जो अपने तेल सा बनाया वो लिक्विड तेल सा सारा सब इसमें कुछ एक में मिक्स कर लें, ठीक है। वो आप फिर इनको किलो किलो रोज़ खिलाएं। किलो के पहले पाओ, फिर आधा किलो, फिर किलो, हाँ जी, ऐसे ही। इस तरह, हाँ जी और बिल्कुल। बहुत से लोग तेल देते हैं और बकरियों को सिर्फ तेल देने में बहुत ज़्यादा गलतियां करते हैं, और कहते हैं कि हमने तेल दिया लेकिन इसके बावजूद हमारी बकरियां मोशन कर रही हैं और बीमार हैं। इससे इसकी जी क्या ये वजूहत है। होता है कि तेल देने के बाद उससे पानी नहीं पिलाता। लोग होते हैं कि एक टाइम भी होता है, मतलब ऊपर से मतलब कि पानी भी नहीं पिलाना, मतलब कि दिन टाइम तो तेल बिल्कुल बंद दें, दिन टाइम शाम को दें, मतलब कि जब सब कुछ खा पी लिया है, पानी वगैरह उठा लें, उसके बाद आप तेल दें। और रोज़ इनको 20 ml तेल, मतलब कि अगर जो बकरा है उसको दें। उसको जो चमड़ी वो खुलती है, मतलब कि उस मतलब मोटापा ज़्यादा आता है, मतलब चमड़ी खुलती है, मतलब कि चीज़ मतलब कि मोटापा ज़्यादा ना, तेल एक बहुत अहम किरदार है मोटापा लाने के लिए। तेल बिल्कुल मतलब कि इनकी चकनाहट जो होती है ना वो मतलब कि ज़रूरी होती है उसकी इनको क्या देनी। मिकदार क्या होनी चाहिए गर्मियों और सर्दियों में, और तेल भी सरसों का और तिलों का गर्मी सर्दी में ये भी होना चाहिए, मतलब कि ये ना सारा साल आप इनको यूज़ कर सकते हैं। तारा मीरा हो गया, सरसों का तेल, और जो दूसरा हो गया तिलों का तेल, ये इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो तिलों का तेल है इनको गर्मियों में इनकी मिकदार कम कर दें, मतलब कि अगर पहले जो अगर 10 किलो है तो आप 5 किलो कर लें, ठीक है, अगर ज़्यादा बनाया हुआ है तो, ठीक है। अगर सर्दियाँ हैं तब जो तेल है तिलों का वो ज़्यादा कर लें, बाकी मिकदार उतनी रखनी है वो दूसरी, और मतलब कि 20-20 किलो, मतलब कि दूसरा तेल है ना सरसों का हो गया, और तारे मिरे का तेल, ये दोनों तेल मतलब के होते हैं ठंडे होते हैं तेल हैं। और जो तिलों का तेल है वो थोड़ा गर्म होता है, ठीक है। गर्मियों में वैसे गर्मी होती है, जो तिलों का तेल है उसकी मिकदार कम कर दें और सर्दियों में बढ़ा दें। ये नाजरीन इकट्ठा बनाने के हवाले से कह रहे हैं कि 20-20 किलो मिकदार क्वांटिटी आप हाँ अपने जी, अपने तरह किलो मतलब किलो कि कर सकते हैं, जितने आपके पास जानवर हैं जानवर है मतलब साफ आप है। उनके हिसाब से हिसाब लगा सकते हैं। और हमारे जो व्यूवर देख रहे हैं, आपने ये नालियाँ लगाई हुई हैं, लोहे के पाइप लगाए हुए हैं खुरलियों के ऊपर, ये क्यों लगाए हुए हैं, और ये क्या लगाना ज़रूरी है खुरलियों के ऊपर। जी ये बिल्कुल ज़रूरी है, लेकिन इसकी जगह पाइप की जगह पर जो दूसरे वहाँ से होते हैं वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वो तकरीबन मतलब कम कि खर्चा। मतलब कि जितनी क्या आप मतलब कि गुंजाइश है मेरे पास, तो पैसे से मैं लगा लिया, ठीक है। थोड़ी बहुत मतलब कि डिज़ाइनिंग वाइनिंग बन गई। इनका ये होता है कि कुछ बकरियों की आदत होती है वो ऊपर चढ़ जाती हैं, खुली ऊपर चढ़ के वो खाती हैं, पेशाब भी कर देते हैं, मेंगने में कर देती हैं। आधे मतलब कि जो पट्टियाँ मतलब ज़ाया कर दी है, आधे बच गया, वो भी ना खाए। इस तरह की ना खुराक बहुत ना ज़ाया होती है, उसके लिए उसकी हिफाजत के लिए, सेफ्टी के लिए लगाया था। तो नाज़रीन, जैसे कि आपकी इंतहाई अहम फरमाइश पर हमने वो चीज़ें डिस्कस की हैं जो जानवरों की बिलखसूस बकरियों में मीट प्रोडक्शन इनकी अच्छी करने के लिए, इनकी मिल्किंग अच्छी करने के लिए, इनकी ब्रीडिंग को अच्छा करने के लिए जिन चीज़ों का इंतहाई अहम किरदार है, वो सारी चीज़ें 3 स्टेप हमने उनके किए। एक गुली आपके सामने पेश की, और दूसरा खल बनोला और गंदम और मक्की,
और चोकर का एक वंडा और दूध, तीसरे नंबर पे 2-3 तेल उनका मिक्सचर बनाने का तरीका आपके सामने हमने पेश किया। इसके साथ ही अपने मेज़बान हाफ़िज़ मोहम्मद इकराम और मेरी पूरी टीम को और बिलखुसूस भाई मोहम्मद अबू बकर को इजाज़त दीजिए। फिर मिलेंगे अच्छी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।